जी जी। मैं और त्यागी भाभी, मनीषा भाभी हम लोग के घर में बैठ के आइसक्रीम खा रहे थे। अचानक झटके लगे तो सोफ़ा हिलने लगा, तो फिर हम लोग की आइसक्रीम गिर गई नीचे और जल्दी से लिफ्ट पे उतरे। लिफ्ट भी डूबने लगी, फटाक से हम लोग ग्राउंड फ्लोर पे आ गए थे। बस क्या बहुत लगता है डरावना था। भूकंप के झटके आप लोग को हाँ लगे? हाँ, बहुत भयंकर तरीके किस से प्रकार झटके से आए थे। महसूस किया आप लोगों ने? सोफ़ा पूरा हिलने लग गया था, पूरा सोफ़ा हिलने लग गया था। हाथ में खा रहे थे, मेरे हाथ से तो गिर गया था। नाम बताएंगे अपना? प्रिया भंडारी। जी आंटी, आप भी बताएंगे।